हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा स्वागत है। तो दोस्तों, आज देखिए मैं आज क्या लेकर आया हूँ खाने के लिए। ये है गर्मा गर्म मैगी। तो दोस्तों देख सकते हो, आज इस मैगी को हम ख़त्म करने वाले हैं। दोस्तों चलो अब हम खाना शुरू करते हैं। बहुत गर्मी है, मैगी बहुत गर्म है। So tasty. हाँ। दोस्तों